अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल हैं। तो आज हमारे पास ये इन्फिनिक्स स्मार्ट 6 है। इस सेल फ़ोन में साउंड का प्रॉब्लम है, इसका साउंड ठीक नहीं आ रहा जब हम ऑडियो ऑन करते हैं। तो इसको आज हम ठीक करेंगे। तो सबसे पहले नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट कि आप हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो मिलती रहे, आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। तो आइए शुरू करते हैं। ये मैं आपको चेक करवा रहा हूँ इसका मॉडल। ये इसके अबाउट फ़ोन में होगा कहीं यहीं। ये देखें, ये है जी इन्फिनिक्स स्मार्ट 6। ये सेल फ़ोन है। इसका साउंड जब हम ऑन करते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा शोर आ रहा है। तो इसको आज हम चेक करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि ये फ़ॉल्ट किस जगह पे होता है। तो ये देखें, ये मैं आपको चेक करवा रहा हूँ। ये साउंड है इसका, आप सुन लें। ये इसकी बेल जब ऑन करते हैं तो ये इसमें शोर है। तो इसको आज हम ठीक करेंगे। तो ये देखें, ये मैंने एक बेल ऑन की। सबसे पहले हम इसको डिसअसेंबल कर लेंगे। ये देखें, ये सिम मैंने इसकी निकाल लिया, सिम डोर इसका। इसकी हम बैक रिमूव करेंगे सबसे पहले। ये फिंगर पे आपने जैसे आपने जो है अंगूठा रख लेना है, इसको नीचे दबा के रखना है। ये ना हो कि आप इसकी बैक जब अलग करें तो इसमें बाज़ औक़ात इसकी फ्लेक्स होती है, इसमें कट लगने का डर होता है। तो ये आपने ख़ास ख्याल रखना है। तो ये हम इसका स्पीकर वाला सेक्शन जो है ये ओपन करेंगे सबसे पहले। तो इसको हम ओपन कर लेंगे। ये इसकी रिंगर वाली साइड है जहाँ से इसका मीडिया साउंड, मीडिया स्पीकर जो है वो लगा होता है। तो इसको हम चेक करेंगे क्योंकि इसकी जो चार्जिंग फ्लक्स है इसी में ही एक साउंड आईसी भी लगा होता है जो आवाज़ को कंट्रोल करता है। तो हम उसको चेक करेंगे, वहाँ पे कोई शॉर्टेज वगैरह तो नहीं है। तो इसको चेक करेंगे। हो सकता है हमें ये पूरी इसकी फ्लैक्स जो है ये चेंज करनी पड़े, चार्जिंग फ्लैक्स। तो इसको चेंज करके चेक कर लेंगे। ये देखें, ये सबसे पहले आपने ये इसको डिस्कनेक्ट करना है। इसका पोर्ट जो है चार्जिंग फ्लैक्स की जो कनेक्टर है इसको सबसे पहले डिस्कनेक्ट करना है। ये देखें, ये किसी ने सोल्ड किया हुआ है, पहले ही चेक हुआ है। ये सेट किसी जो है रिपेयर मैन के पास से होके आया ये। तो ये चेक है। ये हम इसका वाइब्रेटर डिस्कनेक्ट करेंगे। ये आपने सबसे पहले तो वो कनेक्टर जो है आपने डिस्कनेक्ट करना है इसका, क्योंकि उसमें बाज़ औक़ात करंट होता है। तो ये देखें, ये मैं आपको चेक करवा रहा हूँ। ये देखें, ये ठीक हो गया। ये बज़ाहिर तो ये बिल्कुल ठीक नज़र आ रहा है, बिल्कुल साफ़ है। कहीं पे कोई वाटर डैमेज, कोई प्रॉब्लम इसमें नज़र नहीं आ रही देखने में। ये मैं तो इसको अच्छे से चेक कर लेते हैं। ये है इसका साउंड आईसी। ये इसका साउंड आईसी है और ये हो गया कनेक्टर इसका। इसमें कोई ऐसा फॉल्ट नज़र नहीं आ रहा। ये साउंड आईसी ही इसका ख़राब होता है जब भी होता है। तो ये सबसे पहले हम इस पूरी फ्लेक्स जो है चार्जिंग इसी को चेंज कर लेंगे, क्योंकि ये माइक वगैरह इसमें सब कुछ लगा होता है। तो क्योंकि ये कोई इतनी ज़्यादा महंगी भी नहीं है, ये इधर पाकिस्तान में तो ये 250 रुपए में जो है मिल जाती है। तो ये हम सबसे पहले ना ये चेंज करके बेहतर है इसको चेक कर लें। ये मैंने नई ले ली है, तो इसको हम करेंगे चेंज। ये लगा के चेक कर लेंगे। तो ये देखें, ये दोनों सेम है। ये आपने ख़ास ख्याल रखना है, मॉडल्स जो है वो सेम होना चाहिए। तो ये देखें,
ये हम चेंज करके इसको लगाएंगे। ये सफाई अच्छे से कर लेनी है आपने। ये सोल्डर वगैरह काफ़ी लगा हुई है, किसी ने ये पॉइंट सोल्ड किए हैं इसके, क्योंकि वो जो आम मैकेनिक वगैरह होते हैं उनको समझ तो फॉल्ट की आती नहीं है, तो वो फिर यही कुलिया होता है उनके पास कि जो भी पॉइंट नज़र आ रहा है उसको सोल्ड कर दें। तो ये हम चेंज करेंगे। ये मैंने लगा दी है। ये वाइब्रेटर भी मैं लगा देता हूँ क्योंकि ये ठीक ही होगी, इसमें ख़राब होने वाली कोई चीज़ होती नहीं है। ये ख़राब है, बहुत कम ही ये निकलते हैं। तो ये मैं इसका वाइब्रेटर भी कनेक्ट कर दिया है। ये इसके बाद हम ये कनेक्ट करेंगे। ये पॉइंट देख लें, ये सारे सेम हैं, बराबर हैं। तो इसके बाद हम इसका ये देखें जी, ये शायद ठीक से लग नहीं रही, एक जगह पे बैठी नहीं है। ये देखें, इसको अच्छे से आपने लगा देना है। ये इसका एंटीना वायर है, ये आपने लाजमी लगानी है क्योंकि अगर ये नहीं लगी होगी तो नेटवर्क प्रॉब्लम आ सकता है सेल फ़ोन में। ये देखें जी, ये हमने लगा ली। ये जी, ये हमने फिक्स कर दिया। अब हम इसका साउंड चेक कर लेंगे। पेच वगैरह सारे लगा लेते हैं इसको। ये पेच आपने पूरे लगाने हैं, ये ख्याल रखना है इसका। अब हम इसको कर लेते हैं ऑन। तो ये देखें जी, साउंड जो है इसका हम ये वॉल्यूम देखें, ये साउंड इसका बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो अब ये ओके है। तो ये हमारा फ्लेक्स का जो है वो प्रॉब्लम था इसमें।